नमस्ते दोस्तों। क्या आपने कभी सोचा है कि हिचकी क्यों आती है? जल्दी बताओ, आपको हिचकी कब आती है? जल्दी जल्दी खाना खाते समय या ठंडा पीते समय? असल में हमारे शरीर में एक मांसपेशी होती है जिसे डायाफ्राम कहते हैं। यह फेफड़ों के नीचे होती है और सांस लेने में मदद करती है। कभी कभी यह मांसपेशी अचानक झटके से सिकुड़ जाती है और हम अचानक सांस अंदर लेते हैं। तभी हमारी वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है और निकलती है आवाज हिक। हिचकी अक्सर तब आती है जब हम जल्दी खाना खाते हैं, सोडा पीते हैं या ज्यादा हंसते हैं। वैसे आपकी हिचकी रोकने की ट्रिक क्या है? कमेंट में जरूर बताना। ऐसे ही मजेदार साइंस फैक्ट्स के लिए लर्न विद एआई चैनल को फॉलो करना मत भूलिए।